आज हम आसन करेंगे कफ के ऊपर। कफ, खांसी, कफ, शरीर में जो विजातीय द्रव्य भर जाते हैं, फॉरेन बॉडी टॉक्सिन, तो तरह तरह की बीमारियां फैल जाते हैं शरीर में। इम्यूनिटी पावर खत्म हो जाता है, शरीर भारी भारी होने लगता है, कहीं पर दर्द, इधर दर्द उधर दर्द होने लगता है, ब्लड सर्कुलेशन बंद हो जाता है, ब्लॉक हो जाता है कहीं कहीं। मुंह से लार निकलता है, टपकता है, सोते वक्त लाल भर जाता है। ये सारे कफ के वजह से होता है। गलत खाना खाना, उल्टा सीधा, अपच होना, कब्ज होना, ये भी सारे कारण हैं। ज़्यादा दूध पीना, ज़्यादा दही पीना, इससे कफ बढ़ता है, भारीपन शरीर का बढ़ता है, वेट बढ़ता है। तो 5, 7, 8 एक्सरसाइज है, योगासन है, वो हम करेंगे आज। इतना समय नहीं है, 15-20 मिनट है, 15 मिनट है। लेफ्ट टर्न लीजिए, उठें, विधि पूर्वक खड़े हो जाएं। ऐसे बैठे पहले वज्रासन में, वज्रासन में बैठ के उठें। पहले ताड़ासन, ताड़ासन का क्रिया करें 10 बार। इनहेल अप, एक्सहेल डाउन के साथ। एड़ी उठाएं, थोड़ा सा होल्ड करें ताड़ासन में, हाथ ऐसे करें, फिर ऐसे ऊपर लीजिए, उंगलियां फंसाएं, सर के ऊपर रखें, हाथ को उठा के ऊपर रखें, ऐसे हथेलियां, श्वास भरते हुए ताड़ासन, हाथ ऊपर। नॉर्मल श्वास प्रश्वास। रिलैक्स। अर्ध चक्रासन, पहले ऐसा करें 10 बार। इनहेल एक्सहेल के साथ अप डाउन करें। देखें, इनहेल एक्सहेल, इनहेल एक्सहेल, इनहेल एक्सहेल, इनहेल एक्सहेल, इनहेल अभी अर्ध चक्रासन करें। अर्ध चक्रासन कैसे करें? पैर खुला रखना कंधे के बराबर में, अर्ध चक्रासन, सांस भरते हुए ऐसे। ठीक है, अरे सांस भरे, आगे की ओर झुके, पीछे की ओर सांस भरते हुए पीछे की ओर जाए, जितना जा सकते हैं। नॉर्मल सांस को ले सकते हैं, वहां पर थोड़ा रुक सकते हैं।
गिरने का डर है, चक्कर आने का डर है, ध्यान से। हाँ, आंखें खुला रखना। आगे की ओर ठीक है। अभी उष्ट्रासन, ऐसे बैठो। वज्रासन में खुला रखो, जितना आगे बोलना है उतना पीछे ही बोलना है। गाल को खोल लेना है, देखो पहले देखो। अर्धोष्ट्रासन करें पहले, एड़ी को पकड़े, हाथ ऊपर, हाँ, गर्दन पीछे, कमर को आगे को धकेलो, ऐसे नॉर्मल श्वास प्रश्वास, रुक के रहे, हाँ, कमर को आगे को धकेलो, नॉर्मल श्वास प्रश्वास, जितना भी जबरन अकरम मकरम सब स्वाइन का खत्म। आगे आगे साइड को भी थोड़ा आगे को ऊपर, ठीक, खड़े हो जाओ, दूसरे हाथ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20। थोड़ा सा पर्सनलाइज करना है, दोनों हाथ से एक साथ, ठीक है। एक का तरीका ऐसे जाओ, फिर दूसरा ऐसे आओ, ठीक है। बाकी ये तरीका होगा नहीं। ऊँट बैठे बैठे उठता खड़े हो, जैसे बैठेगा ऐसे है ना, ये ठीक है। ऐसे मत करो आप, करो दोनों हाथ से, नहीं चलो चलो, हाँ, पहले एक हाथ, फिर दूसरा हाथ, हाँ, कमर को धकेल के रखे, गर्दन बिल्कुल लो छोड़े, करो। देखने से नहीं होगा, देखने से कुछ है, मैं कोई जब रहा है, सुन रहा हूँ, कुछ ना कुछ हो जाएगा, वो तो होगा, इसमें करना पड़ेगा प्रैक्टिकल। देखने से कुछ नहीं है, हाँ, देखने से उत्साह आ सकता है। जितना देर तक रुक सकते हैं इतना रुको, नॉर्मल सांस प्रश्वास। रिलैक्स। चाइल्ड पोज, आगे गो, भुजंगासन। चाइल्ड पोज में रुके, शशांकासन एंड भुजंगासन। इनहेल, एक्सहेल, श्वास छोड़ते हुए शशांक, श्वास भरते हुए भुजंग।
होल्ड करो भुजंग में, पैर को जोड़ के रखो। आप सुबह उठते भी कर सकते हैं पानी निकालने के लिए। सुबह उठते ही पानी पी के 4-5 आसन है वो कर सकते हैं। पानी पी के ताड़ासन, तिर्यक ताड़ासन, कटी चक्रासन, तिर्यक भुजंगासन, उदर आकर्षणासन, ये 5 आसन को या बताइएगा। बताना क्या है। ये है देखो ताड़ासन हमने अभी किए, ऐसे ऐसे करना है आपको, ऐसे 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 करना है। ये कौन सा आसन है? ये तिर्यक ताड़ासन है, ठीक है। फिर कटी चक्रासन, ये है कटी चक्रासन, हमेशा करते हैं। ये है भुजंगासन है, तिर्यक भुजंगासन, ऐसा ऐसा करना है। 4 हो गया। उदर आकर्षणासन, ये ऐसा करते रहेगा। 2 गिलास पानी पियोगे, ये आसन करना, फिर 2 गिलास ये आसन करना, फिर 2 गिलास ये आसन, पूरा क्लियर हो जाएगा। पहले 2 पियो फिर करो। हाँ, फिर 2 गिलास पियो, फिर करो, फिर 2 गिलास करो, फिर हाँ, हर एक्सरसाइज के बाद नहीं, एक सेट कर लो, एक सेट कर लो 10-10 बार करके, फिर 2 गिलास पियो, फिर करो, फिर पियो, जब तक प्रेशर आए जाओ प्रेशर करो, ठीक है। चलिए सर्वांगासन करो। सर्वांगासन, पैर ऊपर, ये तो सीखा है। वो शीर्षासन नहीं है, सर्वांगासन। नहीं तो सीख नहीं। हाँ, मैं तो वही तो कह रहा। ऐसे भी सीधे भी सीखना पड़ेगा। ऐसा है ना, सीधे वही तो आपको वही तो मैं करके दिखाओ, वही तो बोलने से नहीं होगा। ऐसे नहीं किया जाता। कोरोना है, मैं नहीं सुनता हूँ, देखो देखो तुमने सुना ठीक है। ऐसे आगे सीधा रखना है, आगे क्यों नहीं जाना, आगे वो हलासन, ठीक है, पीछे की ओर जाना। और वो जो पुण्य है वो विपरीत करण्यासन, ये और इसको क्लोज करो, ये क्लोज कोहनी क्लोज, हाँ, जितना कोहनी क्लोज करोगे इतना ही सीधा होगा। एक हाथ उठा के देखो, आगे की ओर थोड़ा झुका के, दोनों हाथ उठा सकते हैं तो देखो, ऐसे दिखाई नहीं दे रहा। सीधे सीधे सबकी तरफ सीधे होने चाहिए। हाँ, सीधा नहीं होता है इतना, सीधा होगा तो खींच जाता है। दिखाई नहीं दे रहा है। हाँ, पश्चिमोत्तानासन, ये सब हम किस लिए कर रहे हैं? कफ के, ठीक है। हाँ, पश्चिमोत्तानासन, ये लगे नहीं अब में लगाओ एक ऐसे करो, क्या करो पहले, मुझसे सीखो। 2 मुझसे सीखो। 3 उठाओ हाथ, 4 5 मैग्नेट जमीन पर नहीं रखना नहीं, और पसीना पसीना हो गए तो मैग्नेट अभी लगाओ। ऐसे ऐसे नहीं करते, ऐसे नहीं करते, सुनो, अरे ऐसे नहीं करते हैं, ये है ना नीचे नहीं, पसीना शरीर में है, मैग्नेट नहीं लगाना। हाँ, मैग्नेट लगाओ, साफ सुथरा हो गया बिल्कुल। ये तो चिपक रहा है इसमें, आप छोड़ दो, मैं रखूंगा। घर में भी है। चले पश्चिमोत्तानासन करो। आपका हाथ बड़ा है ना? हाँ, मेरा हाथ बड़ा है, शरीर छोटा छोटा है।
तो इसलिए मेरा चला जाता है। आपका हाथ छोटा है, शरीर बड़ा है, इसलिए नहीं जाता। देख घुमाना था इसमें दबा कर हाँ? टाइम लगा सब बता देगा ये भी है वो जब फटना बंद हो जाएगा हो चुका तब सही रहेगा। अभी वो जाम है, ठीक है, इसलिए फट रहा है। ये वीडियो नहीं हो रहा है सीधा देखो कितने फटे हैं ठीक है, इतना ही है, काफी है। बाकी प्राणायाम, सूर्यभेदी, कपालभाति, भस्त्रिका, ये सब जरूरी है। अरे दुखना का, थूकने का ऐसे नहीं है। दुखने के लिए ये थोड़ी ना दुखना बंद कर, ये तो बैकवर्ड बेंडिंग के लिए सपोर्ट है। सपोर्ट के लिए साढ़े 6 महीने हो गए नहीं सीखा ना, सीखा ना कम से कम ज्यादा नहीं सीखा मैंने एक महीना जाते हो ऐसे करो, ये दे रहा है ना वो नहीं मारो, वो हाथ हाथ लगा के करो। दोनों चीज मेरे को देना तो आप दे दो, मैं थोड़ा मांग पीछे दोनों होगा बैठना चाहिए मैं तो बाद में मिलेगा, ये पहले मिल जाएगा। ठीक है, मैंने बताया था एक बार, हिप को खोलने के लिए ये वाला एक जरूरत है। ये इससे क्या होता है, पैर धड़ाधड़ फिसलेगा, धड़ाधड़ फिसलेगा, आप उठेगा। ठीक है, और ऐसे जाना है, ऐसा आना है, फिर ऐसे जाना है, धीरे धीरे थोड़ा दबाव डालेंगे कि वो नीचे की ओर जाए। ये रुमाल के साथ होना चाहिए हमेशा, ग्लव्स तो होना चाहिए, ग्लव्स सपोर्ट के करना बहुत इतना आगे क्यों आ गए? ये आपकी सब तो दूसरे का पास क्यों आ रहा? हाँ, उसको पकड़ाओ पीछे, फिर हल्का हल्का दबाना, नहीं तो दर्द करने लग जाएगा। हाँ? हाँ, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, यहाँ मेरे को थोड़ा सा, हाँ, अब करो, इसको और आगे लो, ब्लॉक को और आगे लो, दोनों ब्लॉक को आगे, हाँ बस, हाँ, फिर ऐसे सब को इधर आ जाओ, हाँ, फिर जाओ, ये सारी चीजें ना रेगुलर, हाँ, नहीं सब होगा नहीं। मेरा भी ये नहीं होता था। एक मैडम, मेरा टीचर जो है भारतीय विद्याभवन में, करो करो करो, रुको रुको, पैर को खींचा, ये बहुत, मैं बोला मैडम बहुत ज्यादा कुछ नहीं होगा। लेकिन लास्ट दिन जिस दिन टेस्ट होगा उसी दिन पूरा कर। बोला पीछे जाओ पीछे जाओ, पीछे गया तो गिर गया। कठिन है ना, अगर नहीं करते हैं तो बहुत टाइम लग जाता है। प्रैक्टिस